हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। बच्चों, ए की साउंड होती है ए साउंड्स ए। जैसे अब हम लिखेंगे ब, इसके साथ ही हम ए डालेंगे ए, और इसकी टेल से ही हम टी ट बना देंगे। बैट, ब ए ट, बैट। आगे लिखेंगे म की टेल से ही हमने ए की टेल से ही हमने ड, ए ड, मैड। आगे लिखेंगे ए की टेल से ही हम लिखेंगे सैम। आगे लिखेंगे क, इसी से ही हम ए बनाएंगे ए की टेल से ही हम ट बना देंगे क ए ट, कैट। ट से यहां से हम लिखेंगे ए, इसी की टेल से हम बना देंगे ग, ट ए ग, टैग। बच्चों, जब भी हमने कर्सिव हैंड राइटिंग लिखनी है तो हमने कोशिश करनी है कि हम पेंसिल को ना उठाएं। एक बार हम रीड करेंगे ब ए ट, बैट, ए ड, मैड, स ए सैम, क ए ट, कैट, ट ए ग, टैग।